भगवान शिव से जुड़ा हुआ कुछ भी सुना दीजिए, कर्पूर गौरम या कुछ भी जो आपका मन करे एक बार फिर से। बिल्कुल बिल्कुल। वेद सार शिवस्तव मुझे बड़ा पसंद है, तो वो जरूर सुनाना चाहूंगी मैं। वेद सार शिवस्तव पशूनां पतिं पापनाशं परेशं गजेन्द्रस्य कृत्तिं वसानं वरेण्यं जटाजूटमध्ये स्फुरद्वाङ्गवारिं महादेवमेकं स्मरामि स्मरारिम्। Over 15,000 years ago.